हेलो गाइस, तो ये है पुंगा टीपी जहाँ पे पैरालाइज पेशेंट का इंजेक्शन लगता है और दवाई दी जाती है। यहाँ पे धूप भी बहुत ज़्यादा है, दिसंबर में भी लगता नहीं, दिसंबर जैसा चल रहा है। और ये कुछ है वीडियो रायपुरानी साइड से आते हुए। यहाँ मैक्सिमम सेब केले संतरे। और ये रहा बस स्टैंड और ये पहुँच गए घर।